हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका चैनल सम अमेजिंग फैक्ट में। आज फिर हम एक वीडियो में मिल रहे हैं और इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे कि छींक से रिलेटेड एक फैक्ट के बारे में। जब हम दोस्तों छींकते हैं तो जो हमारे फैमिली मेम्बर्स होते हैं या फिर कोई आसपास लोग होते हैं तो वो हमें बोलते हैं गॉड ब्लेस यू, यानी कि भगवान आपका भला करे। तो ऐसा क्यों बोलते हैं दोस्तों? व्हाट इज द फैक्ट बिहाइंड दिस? इसका पीछे रीज़न क्या है दोस्तों? इसका पीछे जो रीज़न है दोस्तों वो ये है कि जब आप छींकते हो तो उस समय जो हमारा हार्ट होता है, यानी कि जब हम छींकते हैं तो हमारा जो हार्ट होता है वो मिली सेकेंड के लिए रुक जाता है। जी हाँ दोस्तों, मिली सेकेंड के लिए रुक जाता है। इसीलिए हमें लोग बोलते हैं, फिर लोग तो नहीं बोलते हैं, हमारे फैमिली मेम्बर बोलते हैं गॉड ब्लेस यू। तो ऐसे ही मजेदार फैक्ट जानने के लिए दोस्तों हमारे चैनल पर बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। जय हिंद दोस्तों, मिलते जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।